बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एग्रीकल्चर इन्फॉर्मेशन के साथ मैं मोहम्मद तासीम। काश्तकार भाइयों, बात करेंगे हम कॉटन की काश्त के हवाले से। इस वक्त हमारे जो जनूबी पंजाब वाले काश्तकार हैं और जो हमारा सिंध का एरिया है, वहाँ तकरीबन 80% जो रकबे के ऊपर कॉटन की काश्त जो है वो तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। हमारा जनूबी पंजाब का कुछ एरिया रहता है, जैसा कि हम बात करें फैसलाबाद तक जो एरिया है, वहाँ हमारे कुछ काश्तकार हैं जो अभी कॉटन लगाएंगे। अभी वहाँ जो है वो गंदम की कटाई चल रही है और दीगर जो है वो तकरीबन हमारे मोस्टली काश्तकार 80% रकबे के ऊपर अपनी कपास की काश्त को जो है वो मुकम्मल कर चुके हैं। सिंध का एरिया जनूबी पंजाब का, यानी बहावलपुर रहीम यार खान वाला जो जोन है, वहाँ 80% कपास की सोइंग मुकम्मल हो चुकी है। अब हमारे काश्तकार भाइयों को कॉटन की सीजनल के अंदर कौन सी वैरायटीज़ का इंतखाब करना चाहिए, कौन सी वैरायटी अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो काश्तकार भाइयों, तमाम इन्फॉर्मेशन करूँगा। तो इन्फॉर्मेशन जानने से पहले मेरी गुजारिश है कि जिन हाल चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को फ़ौरन सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली इन्फॉर्मेशन आप तक आसानी पहुंच सके। तो काश्तकार भाइयों, इस वक्त हमारी जो सीजनल कपास का जो सीज़न है वो इस वक्त अभी चल रहा है। हमारे जो फैसलाबाद तक जो हमारा जो एरिया है, वहाँ तो 15 मई तक जो है वो काश्त होती रहती है कॉटन की। और जो हमारा जनूबी पंजाब का एरिया है वो तकरीबन अप्रैल के आखिरी हफ्ते तक या मई से पहले जो है वो तकरीबन अपनी काश्त को यकीनी बना लेते हैं। इस वक्त हमें कौन सी वैरायटीज़ लगानी चाहिए? देखिए, मैं पहले भी काफ़ी सारी वीडियो के अंदर अपने काश्तकार भाइयों को यही पैगाम दे चुका हूं कि आप नई वैरायटीज़ के ऊपर शिफ्ट कम हों, क्योंकि जो सोशल मीडिया की बातें होती हैं, दीगर लोगों की बातें होती हैं, उनके ऊपर आप ना चलें। आप अपने खुद के एक्सपेंस को जो है वो मद्देनज़र रखें, अपने एरियाज़ के माहौल को मद्देनज़र रखें। तो उससे जो है वो आपने फैसला करना है कि हमने कौन सी वैरायटीज़ लगानी है। देखिए, सोशल मीडिया के ऊपर तो हर बंदा हर नई वैरायटी लेके बैठा होता है। वो आपको बता रहा होता है ये इसकी अच्छी परफॉर्मेंस है, आपको वीडियोस उनकी बताई जा रही होती हैं, दिखाई जा रही होती हैं। लेकिन हर जगह के ऊपर, हर एरियाज़ के अंदर वही वैरायटी अच्छा परफॉर्म नहीं करती। बाज़ जगह के ऊपर अच्छा परफॉर्म कर भी जाती है, तो अच्छी पैदावार मिल भी सकती है। लेकिन याद रहे, मैं 1000 बार आपको यही बात बता चुका हूँ कि जो वैरायटीज़ आप पिछले 2 साल से लगा रहे हैं अपने फार्म के ऊपर, अगर वो अच्छा परफॉर्म कर रही हैं तो आप 60% रकबे के ऊपर उन्हीं वैरायटीज़ को ही लगाएं। बाकी जो 40% रकबा है उसके ऊपर आप नई वैरायटीज़ जो इस वक्त मार्केट के अंदर हैं, यानी 3 जीन के ऊपर, ट्रिपल जीन के अंदर जो वैरायटीज़ हैं आप वो भी लगाएं। जो फोमी पत्ते वाली साइटो वैरायटीज़ हैं आप वो भी लगाएं। और इसी तरह जो है जो बीटी वाली वैरायटीज़ जैसे कैसे 32 है, 102 है, नयाब 878 है, दीगर वैरायटीज़ मौजूद हैं पुरानी, आप उनको भी लगाएं थोड़े बहुत रकबे के ऊपर। क्योंकि ये पता नहीं होता, क्योंकि आगे मानसून का सिलसिला आना है, हीट स्ट्रेस आना है, कोई पता नहीं होता कि कौन सी वैरायटीज़ उस दौरान अच्छा परफॉर्म करेगी। क्योंकि हीट स्ट्रेस जब आता है, शेडिंग भी होती है, हमारी फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा मुतासर होती है, पानी के मसाइल, फर्टिलाइज़र के मसाइल, पेस्ट के मसाइल, बहुत सारी चीज़ों को हमने देखना होता है। तो इसलिए अगर आप सीजन के अंदर कपास लगाने जा रहे हैं तो आप जो पिछले 2 साल के अंदर वैरायटी लगा रहे हैं, आप 60 रकबे के ऊपर वही वैरायटी लगाएं। इसके बाद अगर आप साइटों के ऊपर शिफ्ट होना चाहते हैं तो साइटों जो तकरीबन 23-24 थी, वो तो तकरीबन जो है वो हमारे बहुत सारे ऐसे काश्तकार हैं जो छोड़ने वाले हैं इस साल, क्योंकि उनको नई वैरायटीज़ उसके मुकाबले में मिल चुकी हैं। जैसा कि साइटो 433 है, साइटो 547 है, यानी फोमी पत्ते वाली जो वैरायटीज़ हैं वो बहुत अच्छी आ चुकी हैं, जो इनका झाड़ अच्छा है, गिरता नहीं है, शाखदार वैरायटीज़ हैं, आप उनको लगाएं। उससे ये होगा कि आपके पौधा गिरेगा नहीं, क्योंकि साइटो जो 23 जो सिंगल स्टिक वाला साइटो है, जैसे आप उसको लगाते हैं उसके ऊपर फ्रूटिंग आती है, फ्रूटिंग बहुत अच्छी होती है, अच्छी पैदावार मिलती है। हम वैरायटी की मनफी नहीं करते, लेकिन होता यह है जब उसके ऊपर भरपूर फ्रूटिंग आती है, उस वक्त मानसून भी चल रहा होता है और इस तरह जो है वो तेज़ हवाएं, पानी लगने की वजह से वो गिर जाती है। जब हमारी कपास की फसल गिरती है, हमारी पैदावार भी मुतासर होती है, हमारी जो फुट्टी की क्वालिटी है वो भी मुतासर होती है। तो आप इन चीज़ों से बचने के लिए आप साइटो 433 लगाएं, साइटो 547 लगाएं, और बहुत सारी वैरायटीज़ हमारे डॉक्टर्स रात इस वक्त सिलेक्शन करके ले आ चुके हैं, जिनका स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, गिरता नहीं है, झाड़ीदार पौधा है, बड़ा पौधे का स्टाइल है, बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है, आप उन वैरायटीज़ को लगाएं। ट्रिपल जीन के अंदर अगर आप इस वक्त सीजन के अंदर लगाना चाहते हैं, असर 2 आप जरूर लगाएं, MR2 लगाएं, FH 333, FH 1148, 3-4 ये वैरायटीज पिछले 2-3 साल से चल रही हैं। तो
सीजनल के अंदर भी जो है ये अच्छा खासा परफॉर्म कर जाती हैं। इसके बाद अगर आप बीटी के ऊपर आना चाहते हैं, SS 32 है, 102 है और इसी के साथ नयाब 878 है। SS 32 आपको पता है मशहूर ज़माना वैरायटी है, जैसा भी मौसम हो, कुछ भी हो जाए, कोई भी जो है वो तो आफत आ जाए कुदरती, तो उन दौरान भी जो है वो अपना सर धो जाती है। जितना खर्चा उसके ऊपर किया होता है वो अपनी जगह जो है वो निकाल ही जाती है, काश्तकार को लॉस होने नहीं देती। लिहाजा आप इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आपने फैसला करना है। आप अपने रकबे को, आप अपनी जो आपका फार्म है उसको आप 3-4 वैरायटीज़ के ऊपर शिफ्ट करें। जब आप 3-4 वैरायटीज़ के ऊपर आप उसको शिफ्ट करेंगे तो आपका नुकसान होने का जो अंदेशा है वो कम हो जाएगा। जब आप सिर्फ और सिर्फ 1 से 2 वैरायटीज़ को लेके चलते हैं बड़ी फील्ड के ऊपर, कमर्शियल एरिया के ऊपर, तो वहाँ नुकसान का अंदेशा बढ़ जाता है। पता नहीं होता कि जी मौसम के अंदर कौन सी वैरायटी कैसा परफॉर्म करेगी, तो इसलिए आप इन चीज़ों से लाजमी बचना है। इसीलिए और इसी के साथ जो है वो मैं आपको साइटो 433, साइटो 547 की जो जर्मिनेशन है वो भी मैंने जो है वो आपके साथ स्क्रीन के ऊपर शेयर कर दी है। जिन काश्तकार भाइयों ने हमसे जो है वो सीड लिया है साइटो 433 का, साइटो 547 का, वो जो है वो आप उसकी जर्मिनेशन देख सकते हैं। उसकी ऐसी जर्मिनेशन हुई है, 90% जो है उसकी जर्मिनेशन हुई है। जितने दाने लगाए थे उतने के उतने दाने जो है उनकी जर्मिनेशन हुई है। हमने 5 किलो बीज फी एकड़ के हिसाब से लगवाया है साइटो 433, साइटो 547 का, और 5 किलो ब्लेंडेड बीज लगवाया है। अब हमें उसके अंदर छदराई लाजमी करनी पड़ेगी। वीडियो आपके सामने है, आपने इसका खुद फैसला करना है कि जर्मिनेशन कैसी हुई है। और इसी के साथ और कोई नया तजर्बा, नई वैरायटीज़ हमारे काश्तकार भाइयों ने अगर लगाई हो, कमेंट्स बॉक्स में लाजमी शेयर कीजिएगा, ताकि हमारे दिगर देखने वाले, सुनने वाले काश्तकार भी उस चीज़ से फ़ायदा हासिल करें। इसके अलावा किसी फार्मर कोई सवाल हो, कमेंट्स बॉक्स में लाजमी पूछ सकता है। आइंदा एक दिन हमें हाज़िर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।